हाय गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरा नया YouTube चैनल है रियान द टेक्निकल अनबॉक्सर इसका नाम है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप जैसे कि आप देख सकते हैं मैं आज करने वाला हूँ इसका अनबॉक्सिंग। देख सकते हैं ये है सोनी का SRX-XB30 स्पीकर। यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे कि देख सकते हैं ये सोनी है। यहाँ पे लिखा हुआ है SRX-XB30 एक्स्ट्रा बास है। तो ठीक है, तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। तो हाय गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा स्पीकर आ चुका है। सोनी SRX-XB30 लिखा हुआ है यहाँ पे एक्स्ट्रा बास, ब्लूटूथ और NFC से बज सकता है। SRX-XB30 वायर्ड स्पीकर और सोनी का है। चलिए इसका थोड़ा सा पीछे दिखते हैं। यहाँ पे थोड़ी सी स्पेसिफिकेशन दी हुई है। IPX5 वाटर रेसिस्टेंट है, वायरलेस पार्टी चैन है। स्पीकर फोन, जैसे फ़ोन पे उठा के इसको बात कर सकते हैं। लाइट दिया जैसे कि यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पे USB इसमें 10,000 mAh की पावर बैंक दी गई है। 24 घंटा का बैटरी लाइफ है और स्पीकर को ऐड कर सकते हैं अगर आपको बजाना है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। इसकी एक चीज़ बता दूँ, इसकी MRP 12,990 रुपये है, लेकिन मैंने इसको डिस्काउंट करके अमेज़ॉन से कम में पाया है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। चलिए थोड़ा सा इसको सील काट लेते हैं। सील काट लिया है, जैसे कि देख सकते हैं सील काट लिया। और ये हम लोग का है ये सब चीज़, जैसे कि देख सकते हैं इसको। चलिए अब डब्बा खोलते हैं। हाँ शब्बा, ये ऐसे खुला और देख सकते हैं यहाँ पर ये कुछ वारंटी कार्ड है। देख सकते हैं वारंटी कार्ड है। वारंटी कार्ड का भी कुछ काम नहीं है, तो जब आपका ख़राब होता है आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये हम लोग का स्पीकर है। चलिए इसको साइड में रखते हैं। और देख सकते हैं डब्बा में कुछ है। अरे हाँ है, तो ये सब है। चलिए इस डब्बा का भी अब कोई काम नहीं है। चलिए इसमें जो है देखते हैं, ये क्विक स्टार्ट गाइड है। ये भी कुछ पेपर मैनुअल है, अगर आप चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, लेकिन मुझे पढ़ना नहीं है। चलिए देखते हैं इसमें क्या है। तो इसमें है चार्जर है। हाँ मेरा ठीक निकला। ये चार्जर ये ऐसे टाइप का है, इसमें दिया हुआ है, इसमें शायद कुछ होगा लगाने के लिए। ये दिया हुआ है तो ये लग जाएगा ऐसे। ये रहेगा आपका उल्टा ऐसे, और ये ऐसे, और ये ऐसे। ये लग गया है। ये आपका चार्जर है, देख सकते हैं। ये इसका पिन है, देख सकते हैं। चलिए अब देखते हैं और क्या क्या है इसमें, देख लेते हैं और क्या क्या है सब इसमें। चलिए इसको भी साइड में रख देते हैं। और इसके बाद चलिए अब हम लोग का स्पीकर ही है और कुछ है नहीं इससे ज़्यादा। चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। ये रहा हम लोग का स्पीकर। चलिए इसको निकालते हैं। शाबाश। चलिए थर्माकोल, इसका कुछ काम नहीं है। चलिए इसको रख देते हैं। चलिए अब इसको अनबॉक्स करते हैं। और चलिए अब इसको खोलते हैं, इसको अनरैप करते हैं। सोनी की हर चीज़ एकदम अच्छे से पैक की रहती है, जैसे कि आप देख सकते हैं। यह मेरा स्पीकर है और देख सकते हैं यहाँ पे सोनी की बाइंडिंग की हुई है। और फिर उसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं है, ब्लैंक है। ये रहा, यहाँ पे कुछ है, यहाँ पे खोलने वाला कंपार्टमेंट। चलिए इसको खोलते हैं। चलिए देखिए देख सकते हैं यहाँ पे इसका चार्जिंग पॉइंट है, यहाँ पे रीसेट पॉइंट। यहाँ पे अगर आप ऑक्स से बजाना चाहते हो तो बजा सकते हैं। ये पावर बैंक के लिए अपनी केबल लगा दीजिए। चलिए अब इसको ऑन करते हैं। ये लग गई। अब इसको ऑन करते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है पावर ऑन का बटन। यहाँ पे एक्स्ट्रा बास का जैसे अभी देख सकते हैं ये स्पीकर है, देख सकते हैं। देख सकते हैं सोनी का बाइंडिंग किए हुए अच्छा बिल्ड क्वालिटी है। ये यहाँ पे कुछ बटन्स है। तो चलिए अब इसको बजाते हैं। तो मैं इसको पहले ऑन कर लेता हूँ। देख सकते हैं ऑन हो चुकी है, लाइट ऑन हो चुकी है। चलिए अब मैं इसको पेयर करता हूँ अपने एक मोबाइल से। जैसे कि देख सकते हैं अभी मैं जाने वाला हूँ ब्लूटूथ वाले सेक्शन पे। यहाँ पे ये ब्लूटूथ ऑन है। चलिए अब इस पर जाते हैं। ये रहा, यहाँ पे
हाँ ये रहा SRS XB30। चलिए अब इसको कनेक्ट करते हैं। कनेक्टिंग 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 कनेक्टिंग। चलिए कनेक्ट हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अभी इसका ये ऐप है, तो पहले मैं इसका जो वॉल्यूम है उसको मैं फुल कर लेता हूँ, जैसे कि फुल है। और ये देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे सेटिंग्स है, सेटिंग्स में जाकर आप चलिए पावर ऑप्शन में ये बैटरी लेवल फुल चार्ज है। और इल्यूमिनेशन ये लाइट के लिए, जैसे ऐसे मैं अभी जैसे लाइट बदल सकता हूँ, काम से आन देखिए, ये सब लाइट बदल सकते हैं आप अपने मन से। तो चलिए अब हम अपने गाने बजाते हैं इससे, ताकि इसका साउंड टेस्ट हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं गाना बजाऊंगा अभी, मैं अभी गाना बजाने वाला हूँ, जैसे कि देख सकते हैं। अभी मैं जाने वाला, ये रहा मेरा फ़ोन, मैं जाऊँगा गाना पे। और उसके बाद ये खुल रहा है, ओपन हो रहा है, गाना लिखा हुआ है यहाँ पे बहुत सारा गाना। चलिए इसको बजाते हैं, हाई रेटेड। ये बज रहा है अभी, देख सकते हैं, लोड हो रहा है, देख सकते हैं इसका कितना अच्छा, बिल्कुल देखिए बज रहा है ये। अभी ये एक्स्ट्रा बॉस ऑफ है, तो मैं अभी एक्स्ट्रा बॉस ऑफ करके गाना बजाता हूँ। हाय नी हाय नखरा तेरा नी, हाई रेटेड गब्बरू नु मारे। हाय नी मुंडे पागल हो गए ने, तेरे गिन गिन लक दे हुलारे। हाय नी हाय नखरा तेरा नी, हाई रेटेड गब्बरू नु मारे। हाय नी मुंडे पागल हो गए ने, तेरे गिन गिन लक दे हुलारे। तेरी टेडी टेडी तकनी कमाल कर गई, अखा ना तू सवाल कर गई। कमाल कर गई, अखा ना तू सब। अब मैं इसका एक्स्ट्रा बस ऑन करने वाला हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे ऑन हो चुका है एक्स्ट्रा बस। अब मैं इसको ऑन करता हूँ। हाल कर गई, अखा ना तू सवाल कर गई। दे किन्ने मरदे ने, दे किन्ने पहला तुम्हारे। हाय हाय नखरा तेरा नी, हाई रेटेड गब्बरू नु मारे। हाय नी मुंडे पागल हो गए ने, तेरे गिन गिन लक दे हुलारे। नक विच पाया कोका कहर कमाउंदा आ, हथ विच पाया चूड़ा हथ भी ना आउंदा आ। नक विच पाया कोका कहर कमाउंदा आ, हथ विच पाया चूड़ा हथ भी ना आउंदा आ। हथ विच पाया चूड़ा हथ भी ना, तेरे ते शर्तां ला के रोज किन्ने ने। तो ठीक है गाइस, आज के लिए बस इतना ही। तो देख सकते हैं ये अच्छा स्पीकर था, मैंने आज इसका अनबॉक्सिंग कर दिया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें इस वीडियो पर। और हाँ, एक बात फिर से, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि अगर आप दबा दिए तो आपको जो भी मैं लेटेस्ट वीडियो डालूंगा आप उसको पहले देख सकते हैं, आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो ठीक है, बाय गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में। देख सकते हैं बड़ा अच्छा है स्पीकर। बाय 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 गाइस।